हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं शेयर करने वाली हूँ पनीर की सब्जी। देखिए, अभी लॉकडाउन में घर पे जो है वही मैं बनाई हूँ। बहुत ही इजी है, अब ज़रूर ट्राई करिए। पनीर बनाने के लिए मैंने लिया है पनीर और एक छोटा सा आलू मैंने ऐसे काट लिया है। और इस मसाले के लिए लिया मैंने प्याज, टमाटर, लहसुन, अदरक और ग्रीन चिली। सबसे पहले मैंने ये सारे मसालाओं को थोड़ा सा फ्राई करके पेस्ट बनाऊंगी। अभी मैंने कढ़ाई गरम कर लिया है, इसमें 1 टेबलस्पून मैंने मस्टर्ड ऑयल लिया। अभी इसमें डालूंगी ये अभी ये है ना, इसको निकाल लेती हूँ और ठंडा होने देती हूँ। अभी इस पनीर में थोड़ा सा मैं नमक और हल्दी लगाऊंगी ताकि ये पनीर सॉफ्ट बने रहे। मैं डालूंगी थोड़ा सा मैं हल्दी पनीर में और थोड़ा सा नमक। अच्छी तरह मिला लूँगी और हल्का सा फ्राई करूँगी। कढ़ाई में तेल में डाल दिया, अभी इसको फ्राई करती हूँ। हल्का सा फ्राई हो गया, इसको मैं निकाल लेती हूँ। अभी इसमें आलू को भी फ्राई कर लूँगी। अभी ये फ्राई हो गया, इसको भी निकाल लेती हूँ। अभी ये प्याज लहसुन जो मैं फ्राई करके रखा था, इसको मिक्सर ग्राइंडर में डाल के इसको पेस्ट बनाऊंगी। फ्रेंड्स देखिए, मैंने पेस्ट बना लिया। अभी इसको निकालती हूँ एक कटोरी में। अभी कढ़ाई गरम करके मैंने इसमें मस्टर्ड ऑयल डाल दिया। अभी ये तेल गरम होने के बाद मैं मसाला ऐड करूँगी। तेल गरम हो गया, मैं डाल रही हूँ मसाला।
अभी इसमें ऐड करूँगी पाउडर मसाला। इसमें नमक, हल्दी, रेड चिल्ली पाउडर, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर और गरम मसाला सब 1 टीस्पून। इसको 2-3 मिनट अच्छे से इसे पकाएंगे। अभी देखिए मसाला का कलर चेंज हो गया है। अभी इसमें ऐड करूँगी मैं पानी। अभी ग्रेवी बन गया। इसमें डालूंगी मैं आलू और पनीर। और थोड़ा सा पानी ऐड करती हूँ और इसको 2-3 मिनट अच्छे से इसको कुक करूँगी। तीन मिनट मैंने इसको कुक कर लिया है। देखिए इतना अच्छा सा कलर आया है इसका। आलू भी बॉइल्ड हो गया है। इसके बाद मैं डालूँगी 1 टीस्पून घी, मेरे देसी घी है। घी हो गया है, मैं गैस बंद कर रही हूँ।